हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मम्मास न्यू ब्लॉग। आज हम लोग का अपनी कज़न की बर्थडे सेलिब्रेट करने जा रहे हैं बहरिया टाउन, लेकिन मम्मा साथ नहीं जा रही हैं, तो इसलिए मम्मा की जगह आज मैं पूरा ब्लॉग शूट करूँगी। अभी मैं जा रही हूँ तैयार होने, मेरे पास टाइम बहुत कम है, तो चलते हैं। अब मैं तैयार हो गई हूँ, अब हम थोड़ी देर में निकलेंगे। तब तक मैं अपनी थोड़ी सी वीडियोस बनाऊंगी और जो चीज़ें रखनी है वो रखूँगी। ये रही मेरी फुल लुक। तो अब हम निकल चुके हैं और आज जिसकी बर्थडे है वो भी हमारे साथ है। अब हम रास्ते से किसी और को भी लेंगे, फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें कहाँ नाश्ता करने जाना है। हम नाश्ता करने पहुँच गए और यहाँ बहुत ही ज़्यादा रश है। तो अब हम नाश्ता करने पहुंच गए हैं धमदल। अब यहाँ पे हम ऑर्डर देंगे और नाश्ता करेंगे। धमदल सही बोला है ना? साइम होने दे मेरा। हम उड़ रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत हवा चल रही है, सबके बाल और हुलिये खराब हो चुके हैं, कोई वीडियो नहीं बन पा रही। सेट बिलाल क्यूट। अब हम लोग जा रहे हैं चिरपी बर्ड्स, यहाँ पे कोई बर्ड्स होंगी। चलते वहाँ से हमें टिकट लेना पड़ेगा। गेट खोलो मेरे लिए। वाओ, सो ब्यूटीफुल। पता है वो अंकल ने देखो सफाई जाएगी, पता नहीं क्या बोल रहे हैं, ब्लू वालों को खोल देंगे। नहीं करूँ, काटेगा। मैं जी मैं कराती हूँ तो नहीं करता, तो उस हाथ से करो। मेरी इससे कैसे बोला, मैं बोलूँगी ये देखो इसका ना मुझे दो। पहले खाना लेते आते, फिर वो खाना लेता पीछे अरे खाना Happy birthday to you. Happy birthday to
चुके हैं और हमने वहाँ से खाना वाना खा लिया था और मैं कुछ दिखा नहीं पाई क्योंकि मैं थक गई थी। और अब मैं घर आई हूँ तो मम्मा की तबीयत ख़राब है, आपको दिखाती हूँ। तो अब मैं व्लॉग को यहाँ पे एंड कर रही हूँ। अब आप लोग मिलेंगे मम्मा से नेक्स्ट व्लॉग। बाय।